ये विष्णु अमेरिका से ट्रीटमेंट लेने के लिए आई हैं। इनको जो है 15 साल से दिक्कत है बैक पेन की, और अब ये खुद बताएंगे अपनी अपनी बीमारी खुद बताइए क्या। Before 15 years, I had left side pain लेफ्ट साइड पेन जी जी and tingling. I can't walk. But after that, I just took rest and took some medication. जी जी Little bit better. So I was I stay like that. So when I went to America, it came again as all pain and tingling and numbness and all. Again, I showed there. They gave me steroid. That makes me little bit better. But again, it came back. क्योंकि वो परमानेंट सॉल्यूशन नहीं है स्टेरॉइड, नहीं वो आपको वक्ती तौर पर आराम मिल जाएगा। उससे ऐसे रहा मैं। जी जी उसके बाद में ये मैं YouTube देखा आपको, तो मेरा भाई ने भी देखा, तो उसने बोला ये डॉक्टर ठीक है, आपको उधर जाना है बोला। उन्होंने तो मैंने बोला नहीं, इधर उधर सब ये अभी तो कहीं जाना नहीं है, ऐसे रहेगी बोला। नहीं ये तो दूसरा वाला डॉक्टर है, उसके पास जाने से आप ठीक होगा बोला। तो ऐसे रहा मैं उधर ही। तो अभी दूसरे डॉक्टर शेरवानी के पास पहुंच रही तुम? नहीं, यहाँ मैं किधर जाने की इच्छा नहीं था, क्योंकि जहाँ भी गए मेरा ट्रीटमेंट अच्छा नहीं हुआ। तो आप हिंदी समझते हैं थोड़ा थोड़ा? हाँ, आप बिल्कुल ठीक होंगी, फर्स्ट क्लास होंगी। ये बेटी है आपकी? अच्छा, हाँ ये बेटी है। हाँ, ये मम्मा बिल्कुल ठीक हो जाएंगी। और आप अमेरिका में अपने इंग्लिश से मैसेज देंगी कि हाँ मेरी मम्मा ठीक होंगी, मैं ट्रीटमेंट दूंगा इन्हें, ये बिल्कुल ठीक हो जाएंगी। ये मैं खुद दे दूंगी, बिल्कुल ठीक हो जाएंगी। मेरा बहुत उधर है ना, पड़ोसी लोग, फ्रेंड्स लोग, सबको मैं बोल दूंगी उन लोग के लिए। ओके चलो। देखिए पेन है आपका? बॉडी पेन तो नहीं, प्रिकिंग पेन होता है। वो भी अभी खत्म कर करा दूंगा। बॉडी रिलैक्स अभी रिलैक्स, ये पेन अभी पता नहीं है। नहीं है? चेक करिए आराम से टर्न। एनी पेन? पूछो। नो पेन। बेंड डाउन। पेन पेन? नो पेन। ऐसा तो नहीं है। गुड। ऐसा है। आपको तो ठीक है सर? अब ठीक है। ओके। आई एम ओके, बट और ये चेक करिए। ये तो ठीक है। ठीक है, नी ठीक है। ठीक है नहीं, ठीक है नहीं, ठीक है। आप अमेरिका वालों को क्या कहेंगी बताएं? तो मैं अच्छा होने से सबको बता दूंगी। इंग्लिश में बताएं। No, if I'll be okay, then I'll tell everyone to come here and get treatment. टेक द ट्रीटमेंट। Yeah, इंडिया ठीक ठीक। yeah. I went in other chiropractic too, but जी। I was not well, and they didn't do in this way. But now I know that you did. आपने बहुत जगह इलाज लिया था? हाँ जी। कहाँ लिया था? नहीं, इंडिया में लिए, नेपाल में, अमेरिका में, तो यहाँ पे। That's all. This is my last time. तुम्हारी दुआ से हमारे यहाँ भी हर मुल्क का पेशेंट आ गया। अच्छा जी, थैंक यू सो मच। बताइए, मम्मा को अच्छा लगा? हाँ, क्या आपको भी अच्छा लगा? बहुत अच्छा लगा। इट वॉज अ ग्रेट एक्सपीरियंस बीइंग हियर। विल डेफिनेटली कम फॉर द फॉलो अप। खुश रहे थैंक यू। और सब काम करें। अच्छा।